नमस्कार शुभदा विद्यालय यूट्यूब चॅनेलमध्ये आपलं मनापासून स्वागत आज आपण इयत्ताना सहावीच्या वर्गाचा हिंदी विषयाचा तास घेणार आहोत आणि या तासाला आपण हिंदीची द्वितीय सत्र संकलित मूल्यमापन आपण चाचणीची दोनची प्रश्नपत्रिका आपण या ठिकाणी उत्तरासहित सोडवणार आहोत ही प्रश्नपत्रिका चालू शैक्षणिक वर्षाची आणि एकोणचाळीस गुणांचा हा आपला पेपर आहे आणि त्यासाठी आपल्याला दोन तासाची ही दिली जाणार आहे बघा त्यातला पहिला प्रश्न यासारख्या इतर विषयांच्याही प्रश्नपत्रिका आपल्याला हव्या असतील मित्रांनो तर आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब करून बेल ऐकूनवर क्लिक करा आणि डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये दिलेली लिंक ओपन करा रिक्त स्थानुकी पूर्ती करो चार अंकिले एक जनजनका दुलारा वह देश कोणसा आहे दो टी टू और चिकी के बच्चे लढाई पर उतारू थे तीन गेहूं का आटा चोकर मिला हुआ होना चाहिए चार आपसे अंदर श्रद्धा है कि कृपया कुप्रथा से बचे आपसे विनंती है कि कृपया कुप्रथा से बचे इस तरह से लिखना चाहिए इसका उत्तर अगला प्रश्न निम्नलिखित वाक्यों का सही या गलत अर्थ लिखिए डाकघर में बचत योजना की सुविधा भी है सही दो विज्ञान ने जन जन के मन में अंधश्रद्धा जगाई गलत तीन भारत के नागरिक नवीन विचारों को पसंद नहीं करते गलत चार बच्चे जान गए थे कि एक और एक ग्यारह होता है सही इस तरह से सही और गलत ठीक से लिखने पर आपको चार अंक मिलेंगे अगला प्रश्न है क भाग जोड़िया मिलाइए पांच अंकों के लिए एक वीर अशोक सार्वजनिक विशेषण दस आम संख्यावाचक विशेषण दो मीटर कपड़ा परिणामवाचक विशेषण और मेरा भाई गुणवाचक विशेषण अगला प्रश्न अंकों के लिए एक वाक्य में जवाब लिखो एक भारत देश का मुकुट किसे कहा गया है जवाब भारत देश का मुकुट हिमालय को कहा है अगला प्रश्न पेड़ के नीचे रहने वाला सांप पेड़ पर क्यों चढ़ा जवाब पेड़ के नीचे बिल में रहने वाला सांप टीटू गलहरी के बच्चों को निगलने के लिए पेड़ पर चढ़ा दो अंतरराष्ट्रीय महिला दिन कब मनाया जाता है जवाब अंतरराष्ट्रीय महिला दिवस दिन आठ मार्च को मनाया जाता है अगला प्रश्न चार आनंद महोत्सव में रखे बोर्ड पर पर क्या लिखा था? पर लिखा था बोर्ड था आइए आइए हमें गलत साबित करके हजार रुपये जाइए हम अंधेरा किस तरह दूर करेंगे हम अंधेरा ज्ञान जीवन में अज्ञान से दूर रहकर रोशनी का ज्ञान का दिया जलाकर अंधेरा दूर करेंगे हम अंधेरा ज्ञान का दिया जलाकर दूर करेंगे अगला प्रश्न नौ अंकों के लिए सविस्तर जवाब लिखिए एक वह देश कौन सा है कविता के आधार पर भारत देश की विशेषताएं लिखो भारत देश की विशेषताएं एक मनमोहक प्रकृति की गोद में बसा है दो समुद्र निरंतर इसके चरणों में सो रहा है तीन हिमालय इनका मुकुट है चार यहाँ अनेक नदियाँ बहती है अगला प्रश्न आनंद महोत्सव में कौन कौन सी दुकानें थी उत्तर आनंद महोत्सव में विभिन्न राज्यों की संस्कृति शिल्पकला की तथा अन्य दुकानें थी इनमें विविध कलाओं की विशेषताओं के दर्शन खेल प्रदर्शनी मौत का हुआ छोटे बड़े झूले कठपुतली का नृत्य और खाने पीने की दुकानें थी अगला प्रश्न टीटू और चिकी के बच्चों ने एकता की ताकत को कैसे और कब समझा जवाब दोनों के ही बच्चे चाहते थे कि दूसरा परिवार वहाँ से सदा के लिए चला जाए पेड़ के नीचे बिल में दोनों का शत्रु एक सांप रहता था जो इनके झगड़े से लाभ उठाना चाहता था अंत में दोनों परिवारों ने मिलकर सांप का सामना किया और एकता की शक्ति दिखाई अगला प्रश्न कटपुतली पात में अंधश्रद्धा के कौन से तीन उदाहरण बताए गए हैं वह लेखो एक कुत्ते का भोंखना दो काली बिल्ली का रास्ता काटना तीन छीक आना चार हिचके आना पाँच हाथ में खुजली होना अगला प्रश्न तीसरा चार अंकों के लिए एक शब्दों में उत्तर लिखिए एक मन को मोहित करने वाली मनमोहक पेड़ के तने में बना हुआ बड़ा छेद घोसला पीसे हुए अन्न को चालने पर बचे हुए छिलके कोंडा, जिसका कभी अंत न हो अमर कोष्टक में दिए गए प्राणियों का निम्नलिखित प्रकारों में वर्गीकरण कीजिए जलचर मछली ऑक्टोपस थलचर शेर भैंस अगला प्रश्न उभयचर मेंढक सांप नभचर चिड़िया तोता अगला प्रश्न चौथा किसे एक विषय पर निबंध लिखिए पहला निबंध है मेरा देश पेड़ों का महत्व मेरा प्रिय नेता मेरा प्रिय खेल और मेरा प्रिय त्यौहार यह निबंध हम यहाँ पर देखते हैं देखिए ये निबंध मेरा प्रिय खेल इस तरह से आपको ये निबंध पूरा करना है उसका अगला भाग अगला निबंध है मेरा प्रिय त्यौहार देखिए दशहरा त्योहार का कई एक विषय पर निबंध लिखना है आपको दशहरा के बारे में मेरा प्रिय त्यौहार इस तरह से निबंध लिख सकते हो अगला है दिवाली मेरा प्रिय त्यौहार दीपावली ये निबंध। उसका अगला भाग पर। अशा पद्धतीने विद्यार्थी मित्रांनो आज आपण इयत्ता सहावीची हिंदी विषयाची द्वितीय सत्र संकलित मूल्यमापन मापन दोनची प्रश्नपत्रिका आपण या ठिकाणी उत्तरासहित सोडवलेली आपल्याला हा व्हिडिओ नक्कीच उपयोगी ठरणार आहे